हे गाइस, मेरा मैंने अभी नॉब देखे नॉब इन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme C11, C12 एंड C3 के बारे में। गाइस आज का हमारा टॉपिक है कीबोर्ड साउंड सेटिंग्स, हाउ टू इनेबल एंड डिसेबल कीबोर्ड साउंड। तो गाइस कैसे अपने फोन में देखिए आप कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाएंगे, तो इस वीडियो में हम सब जानेंगे। तो गाइस वीडियो को आखिरी देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के लिए जगह। तो गाइस बिना टाइम वेस्ट कर यह वीडियो स्टार्ट करते। तो आप अपने फोन में देखिए सेटिंग्स में जाइएगा एंड यहाँ पे आप नीचे आके देखिए एडिशनल सेटिंग्स ऑप्शन पे। एंड यहाँ पे आपको देखिए फोर्थ ऑप्शन दिया आता है कीबोर्ड एंड इनपुट मेथड वाला, तो क्लिक करिएगा। एंड यहाँ पे आपको देखिए जीबोर्ड पे क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे आपको नीचे में देखिए फ्रीक्वेंसीज ऑप्शन दिया आता है, तो आप क्लिक करिएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे में देखिए साउंड ऑन प्रीप्रेस ऑप्शन दिया आता है, तो आप इसे ऑन करिएगा। तो गाइस जैसे आप इसे ऑन करेंगे तो आपके फोन में कीबोर्ड साउंड इनेबल हो जाएगा। एंड यहाँ से देखिए आप कीबोर्ड के वॉल्यूम को कंट्रोल कर सकते हैं अपने फ़ोन में। अगर आप अपने फ़ोन में देखिए कीबोर्ड साउंड को डिसेबल करना चाहते हैं तो इस टाइप से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को डिसेबल भी कर पाते हैं। तो इस टाइप से देखिए आप अपने फ़ोन में कीबोर्ड साउंड को इनेबल एंड डिसेबल कर पाते हैं इसी तरीके से। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।